ये फ़ोन अपने पास आया हुआ है सैमसंग S20fe का शायद है। और जिस हिसाब से इस पर नाम लिखा हुआ है आप उससे गेस कर सकते हैं कि ये फ़ोन कई दुकानदारों से ये रिटर्न है। ठीक है, क्योंकि एक दुकानदार का इस पर साइन नहीं है, कई दुकानदारों का इसमें रिटर्न का साइन है। इससे बादल कुछ लिखा हुआ है, मोबाइल नंबर भी कुछ लिखा हुआ है। तो चलिए इस वीडियो में हम देखते हैं इस फ़ोन को रिपेयर कैसे करेंगे। ठीक है, तो वीडियो को पूरा फुल वॉच करें तभी आपको समझ में आएगा। तो पहले मैं फ़ोन को ओपन कर लेता हूँ, उसके बाद मैं वीडियो को रिकॉर्ड करता हूँ। फ़ोन को फ्रेंड्स मैंने ओपन कर लिया है। आप देखिए तो यहाँ का सील पूरा निकला हुआ है और मैंने यहाँ पे एक वायर को जोड़ा है ताकि इसकी हम बूटिंग चेक करें पावर सप्लाई से। तो इसका हम ग्राउंड कहीं दे देंगे वायर को और मैं यहाँ पे अपना डीसी मशीन को दिखाऊंगा। ठीक है, तो पहले मैं जोड़ लेता हूँ, उसके बाद देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने माइनस को यहाँ पे जोड़ दिया है और इस प्लस वाले पॉइंट पे हम टीपी वो लगाते हैं क्योंकि वायर बार बार टूट जा रहा है। तो मैं यहाँ पे इसको सेट कर दूँगा और ये मेरा पावर सप्लाई है। आप देखें तो मैंने इसका आउटपुट किया तो जो कि ऑटो रीडिंग में 27 का है। तो ये कोई फ्लोटिंग नहीं, मैं जैसा कि पावर प्रेस करता हूँ आप देखें तो ये डायरेक्टली हाई बूटिंग में जा रहा है। ठीक है, 2950 पे गया और ये स्टक हो गया गाइस। आप देखें तो 2950, 2990 पे या 3000 पे ये ठीक। तो सॉरी कॉल आ गया था। अब यहाँ पे मैंने इसको लगाया हुआ है और यहाँ पे मैंने दबाया है। ठीक है, तो इसको मैं एक बार फिर से हटाता हूँ। तो मैं पहले टीपी पॉइंट पे लगा दे रहा हूँ और यहाँ पे लगाने के बाद आप देखें तो ये 0 है और जैसे ही मैं पावर को प्रेस करता हूँ आप इसका रीडिंग देखिए 3000 पे आ जाके डूब जा रहा है। ठीक है, तो मे भी ये प्रॉब्लम आप समझ सकते होंगे। तो चलिए इसका सलूशन करते हैं। ठीक है, तो गाइस फ़ोन को मैंने ओपन कर लिया है और ओपन करने के बाद आप देखें तो पूरा सील्ड यहाँ का निकला हुआ है मदरबोर्ड का। ये सील्ड निकला है इसलिए कि हर टेक्नीशियन के पास गया है, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ इस पर काम हुआ ही है। और CPU रैम आपका ये जो है सेपरेटली अभी आपको लग रहा है रिवॉल्व नहीं हुआ है। पहले इसका ग्लू कटिंग करेंगे, देखते हैं। ग्लू तो नहीं है इसमें, हो सकता है किसी ने काटा हो पहले से। तो ग्लू को कट करने के बाद हम रैम को पहले निकालेंगे। सॉरी, रैम को निकालने के लिए अपना टेम्परेचर आप 350 रख सकते हैं और एयर को 7 रख सकते हैं। अब ये रैम को सेपरेटली पहले निकालना पड़ेगा। रैम निकालने के बाद चाहे तो हम रैम को रिवॉल्व कर देंगे तो भी फ़ोन ऑन हो जाना चाहिए, लेकिन हम रैम और CPU दोनों को रिवॉल्व करेंगे क्योंकि पता नहीं किस जगह पे गया है, किस हिसाब से काम हुआ है। तो अपना काम हम फिर से करेंगे। तो रैम हमने निकाल दिया सेफली और पहले इसके पैड को हम 0 कर लेंगे, साफ़ कर लेंगे इसको। ठीक है, उसके बाद हम अपने UFS को निकालेंगे और ये तीनों को हम रिवॉल्व करेंगे क्योंकि हो सकता है टेक्नीशियन ने किसी ने इस पे हीट मारा हो तो नीचे से बॉल्स जो है आपस में कनेक्ट हो गए हों। तो वीडियो पे पूरा बने रहें, वीडियो को पूरा वॉच करें। और मैं वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड किया हूँ, ऐसा नहीं कि मेरा हैंड स्किल ऐसा है, मैंने वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड किया हुआ है क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। ठीक है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें और फ़ोन ऑन होता है या नहीं ये आपको लास्ट में ही पता चलेगा। ठीक है,
तो गाइस, जैसा कि आपने वीडियो में देखा, मैंने CPU और UFS रैम सारे को निकाल करके क्लीन कर लिया अच्छे से। और ये ग्लू लगा करके हम ग्लू लगाने के बाद पहले हम CPU अपना बैठाएंगे। ठीक है, CPU बैठाएंगे, उसके बाद फ़ोन को बूट मोड पे चेक करेंगे हमारा फ़ोन ऑन होता है कि नहीं। ये रिजल्ट आपके सामने ही होगा। ठीक है, तो हमारा ये जो CPU है, लगभग CPU बैठ गया है। इसके बाद हम अपना UFS लगाएंगे, और UFS का मैंने वीडियो कट कर दिया था। और ये रैम लगा देंगे। रैम लगाने के बाद हम इसकी बूटिंग को चेक करेंगे कि हमारा फ़ोन किस हद तक का बूटिंग ले रहा है। तो यहाँ पे रैम लगाने के लिए ये चीज़ें ध्यान देना है कि ऊपर से प्रेस नहीं करना है, क्योंकि हमारा CPU हमने रिवॉल्व करके लगाया हुआ है। अगर ऊपर से टच करेंगे तो नीचे का CPU वाला जो पैड है वो सब सारे मेल्ट हो जाएंगे आपस में। तो थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं बोर्ड को, और उसके बाद अपना मोबाइल का बूटिंग चेक करेंगे हम, बूटिंग क्या है। तो जैसा कि मैंने चेक किया पावर सप्लाई से, ये हमारा बूटिंग ओके है। तो मैं पहले मदरबोर्ड को लगाता हूँ चार्जर पे। देखें आप, तो ये सैमसंग गैलेक्सी का लाइट भी आ गया इस पर। ठीक है, तो बैटरी इसका डेड है। बैटरी को लगा के चेक नहीं कर सकते, क्योंकि मैंने इसको बूस्ट करने की कोशिश किया, लेकिन ये बैटरी एक्टिव नहीं हुआ, क्योंकि ज़्यादा दिन से रखा हुआ था फ़ोन। इसकी वजह से बैटरी इसका डेड हो गया है। तो मिलते हैं तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।